Bismillahirrahmanirrahim. This is Dr. Farooq, your course instructor for this GIS and remote sensing subject. This is week number 7 and we are going to talk about digital terrain modeling. Before this week, now you have the idea of what is a map and how you can create a digital map using the GIS environment and how to georeference that map and how to create the attribute tables. And what is a vector-based GIS data processing and modeling techniques. And you are also familiar with the raster-based GIS data processing and modeling techniques. And we also talked about different type of overlay analysis techniques. Those are applicable to vector and raster data modeling. So today we are going to talk about the digital terrain modeling. So first of all, we need to define what is digital terrain modeling. Set of regularly or irregularly spaced height values with information about terrain, surface, ridge lines, spot heights, troughs, coast, shorelines, drainage lines, faults, peaks, pits, and passage. So what does it mean? It means what is a digital terrain model actually? So set of regularly or irregularly spaced height values. First of all, you need to understand height values. Height values mean elevation, right? So it is a kind of model that have elevation values, right, at regular intervals. That is the first thing, with information about terrain surface. So the terrain surface hai, uske andar you know that there are ridge lines, spot heights, it means different points ki jo height hai, uske bare mein information. Troughs, it means the depressions, coast or shorelines, drainage lines, faults, peaks, pits, passes, etc. It means the digital terrain model is a kind of elevation model with other topographic information of different features, right? And now we will talk about digital elevation model. What is digital elevation model? Set of regularly spaced height values in the form of lattice or square grids with no other information. With no other information. So now you understood the difference between DTM and DEM. Actually, this is very important part of this course now. Now we are going to talk about the things, those are in 3D form, three-dimensional forms, and how you can run different type of analysis on those kind of 3D data. So, isme, the digital elevation model hai, this is very important. The digital elevation model jo hai, uski base ke upar aap bahut sare jo एनालिसिस हैं वो परफॉर्म कर सकते हैं इसमें क्योंकि एलिवेशन की वैल्यूज गिवन होती हैं इसके अंदर हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट्स भी गिवन होते हैं तो इट मींस कि वी हैव अ काइंड ऑफ 3D मॉडल ऑफ आवर रियल सरफेस और वो जो 3D मॉडल है उसके ऊपर फिर आप डिफरेंट टाइप के एनालिसिस लगा के 3D फॉर्म में आप डिफरेंट रिजल्ट्स जो हैं वो ऑब्टेन कर सकते हैं ठीक है तो डिजिटल एलिवेशन मॉडल इज वेरी इंपॉर्टेंट तो यहाँ पे हमने जो डिफरेंस है वो देखना है कि डिजिटल एलिवेशन का और डीटीएम का आपस में फर्क क्या है ठीक है तो जैसा कि हमने डिस्कस किया कि जो डीटीएम है वो भी सेट ऑफ रेगुलरली और इररेगुलरली स्पेस्ड हाइट वैल्यूज ठीक है विद इंफॉर्मेशन लेकिन जो DEM है उसमें अदर इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होती सिर्फ किसी भी पर्टिकुलर एरिया की एलिवेशन के जो पॉइंट्स है वो गिवन होते हैं ठीक है लेकिन DTM में क्या होता है DTM में आपके पास अदर इंफॉर्मेशन भी गिवन होती है एलिवेशन के अलावा जैसे कि रिजेस हैं स्पॉट हाइट्स हैं ट्रफ्स हैं कोस्टल लाइन्स हैं रिवर्स हैं
फॉल्ट्स हैं, जियोलॉजी है, ड्रेनेज पैटर्न है, ठीक है, और डिफरेंट अदर काइंड ऑफ जो भी टोपोग्राफिक इंफॉर्मेशन हमें रिक्वायर्ड होती है वो हम डीटीएम के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो आपके पास एलिवेशन मॉडल आता है उसे कहते हैं डीटीएम, डिजिटल टेरेन मॉडल, ठीक है। जैसे कि आप सर्वेइंग के थ्रू आप बनाते हैं एक टोपोग्राफिक मैप बनाते हैं, तो वो जो टोपोग्राफिक मैप होता है उसके अंदर आपको पता है कि आपने हॉरिजॉन्टल उसका कंट्रोल भी किया होता है डिफरेंट पॉइंट्स का, उसका वर्टिकल कंट्रोल भी किया होता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, आपने एलिवेशन की जो वैल्यूज हैं वो उस शीट के ऊपर ड्रॉ की होती है, ठीक है। तो उसके बाद आपने वहां पे फिर डिफरेंट टोपोग्राफिक इंफॉर्मेशन भी लेते हैं कि कहाँ पे लेट्स सपोज आपका रोड है, कहाँ पे डिफरेंट ट्रीज हैं, कहाँ पे जियोलॉजी है, डिफरेंट टाइप की कॉन्टेक्ट्स कहाँ पे मिल रहे हैं, कहाँ पे फॉल्ट्स हैं। सो ऑल दिस काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन इज गिवन ऑन सच काइंड ऑफ टोपोग्राफिक मैप्स। तो वो जो इनका मतलब क्या हुआ कि वो जो टोपोग्राफिक मैप्स होते हैं, अगर आपने उसके ऊपर इंफॉर्मेशन की, इसके ऊपर आपने एलिवेशन की इंफॉर्मेशन दी हुई है, तो इट मीन्स दोज आर कॉल्ड एज डीटीएम, ठीक है। सो यूज ऑफ मैथमेटिकल एल्गोरिदम टू डेवलप कंटीन्यूअस सरफेसेस एंड 3D मॉडलिंग। तो ये जो डीईएम्स हैं वो कैलकुलेट कैसे होते हैं, इसके लिए मैथमेटिकल एल्गोरिदम्स यूज होते हैं, ठीक है, जो कि सैटेलाइट बेस्ड जो आप रिमोट सेंसिंग करते हैं वो जो सेंसर्स हैं वो फिर इस तरह से 3D इमेजिंग करते हैं सरफेस की, और आपके पास डिजिटल एलिवेशन मॉडल जो है वो क्रिएट हो जाता है, उसमें डेफिनेटली आपके मैथमेटिकल एल्गोरिदम्स यूज होते हैं, ठीक है। सो डीटीएम इज मोस्टली रिलेटेड एज रास्टर डेटा स्टोर्ड यूजली एज अ रेक्टेंगुलर इक्वल स्पेस्ड ग्रिड इन कार्टेशियन एंड जियोग्राफिक कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो कोऑर्डिनेट सिस्टम आप कोई भी लगा सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपके पास यूजली जो डीटीएम हम जनरेट करते हैं सैटेलाइट के थ्रू वो रास्टर फॉर्मेट के अंदर होते हैं। ऑल राइट, सो इट मींस नाउ वी कैन फुली अंडरस्टैंड व्हाट इज डीईएम। तो डीईएम जो होता है उसमें भी हाइट वैल्यूज होती हैं लेकिन उसके अंदर कोई और इंफॉर्मेशन नहीं होती, ठीक है। सो डीईएम इज बेयर अर्थ रास्टर ग्रिड विच फिल्टर्स आउट वेजिटेशन। अब इसमें वही चीज के आपके पास जो डीईएम है वो एक्चुअली डीटीएम की ही टाइप है, लेकिन दिस इज अ काइंड ऑफ बेयर अर्थ रास्टर ग्रिड विच फिल्टर्स आउट वेजिटेशन, मैन मेड फीचर्स, राइट, नॉन ग्राउंड पॉइंट सच एज ब्रिजेस एंड रोड्स, बिल्ट पावर लाइंस, बिल्डिंग्स, टावर्स एंड नेचुरल ट्रीज एंड अदर वेजिटेशन टाइप्स आर नॉट इंक्लूडेड इन डीईएम। तो इसका मतलब ये हुआ कि डीईएम बेयर अर्थ रास्टर ग्रिड है या सरफेस मॉडल है, कि अगर आपके पास जो बेयर अर्थ है उसके ऊपर किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन नहीं है उसको आप ट्रिम कर देते हैं, ठीक है। तो दैट काइंड ऑफ मॉडल इज कॉल्ड एज डिजिटल एलिवेशन मॉडल, ठीक हो गया। सो दिस इज अ काइंड ऑफ एग्जाम्पल ऑफ डिजिटल टेरेन मॉडल। अब इसमें आप ये देख लें कि आपके पास 3D इमेज गिवन है जिसमें डेफिनेटली एलिवेशंस भी गिवन है, और आप ये देखेंगे ये पीक भी एक गिवन है यहाँ पे, उसके अलावा यहाँ पे ये ड्रेनेज पैटर्न है, ये जो सारा यहाँ पे आ रहा है ये ड्रेनेज पैटर्न है, ठीक है। ये डिफरेंट आप इसको देख सकते हैं, ये लाइंस जो नीचे आ रही हैं ये सारी क्या है, ये ड्रेनेज को शो कर रही है। उसके अलावा आपके पास कंटूअर लाइंस भी हैं, ये जो इस तरफ से गुजर रही हैं ये सारी क्या है, ये कंटूअर लाइंस हैं, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। सो दीज आर एक्चुअली कंटूअर लाइंस, इट मींस दिस इज अ काइंड ऑफ डिजिटल एलिवेशन मॉडल दैट हैज अदर टोपोग्राफिक फीचर्स एज वेल, ठीक है। अब ये जो डिफरेंट कलर्स हैं ये प्रॉबेबली शो कर रहे हैं कि डिफरेंट कंटूअर्स को शो कर रहे हैं, उसके डिफरेंट जोनिंग है, आप ये देख लेंगे, ये पर्टिकुलर आप ये कह सकते हैं कि ये हाइट जोन्स हैं जिसके अंदर एक रेंज है एलिवेशन की, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके पास जो है वो डिफरेंट लेवल्स गिवन है, ठीक है, ड्रेनेज की इंफॉर्मेशन गिवन है, डिफरेंट पीक्स की इंफॉर्मेशन गिवन है। तो ये जो डिजिटल एलिवेशन मॉडल है इसको हम कहेंगे डीटीएम, क्योंकि इसके अंदर अदर टोपोग्राफिक जो इंफॉर्मेशन है फीचर्स की वो भी इसके अंदर गिवन है, ठीक है। दिस इज अ काइंड ऑफ डिजिटल एलिवेशन मॉडल।
डिजिटल एलिवेशन मॉडल जो होता है इसमें सिर्फ एलिवेशंस के जो इंफॉर्मेशन है वो गिवन होती है। सो नाउ यू कैन सी दैट कि यहाँ पे आपके पास जो है वो देयर इज नो अदर इंफॉर्मेशन अवेलेबल, ओनली द एलिवेशन और हाइट पॉइंट्स। तो ये आपको यहाँ पे 2D प्लेन में ये नजर आ रहा है, लेकिन इसको आप 3D में इसके एक्सप्रेशन को शो कर सकते हैं। ये जो डिफरेंट शेड्स यहाँ पे ग्रे के नजर आ रहे हैं, ये एक्चुअली एलिवेशन डिफरेंस को शो कर रहे हैं। जो डार्केस्ट पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ पे अगर देखें तो वो आपके पास जो है ना वो डिप्रेशंस को शो कर रहे हैं। जो लाइटेस्ट पॉइंट्स हैं वो आपको शो कर रहे हैं कि एलिवेटेड एरियाज। और जो डिजिटल एलिवेशन मॉडल्स होते हैं इनकी जो एलिवेशन है दैट इज आल्सो, इनकी जो रेजोल्यूशन है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। के रेजोल्यूशन में आपने ये देखना है कि पिक्सेल साइज कितना है, ठीक है? जितना पिक्सेल साइज छोटा होगा उतनी ज्यादा एक सेंसर की रेजोल्यूशन ज्यादा अच्छी होती है। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये G-Topo 30 एक सैटेलाइट है, उसमें पिक्सेल जो है वो 1 किलोमीटर बाय 1 किलोमीटर की रेजोल्यूशन है। इसमें इसमें जो पिक्सेल है उसकी रेजोल्यूशन कितनी है, 1 बाय 1 किलोमीटर। इट मीन्स के जमीन के ऊपर जो 1 बाय 1 किलोमीटर एरिया है वो एक पिक्सेल के फॉर्म में एक वैल्यू आपको देगा। अब 1 किलोमीटर एक बहुत बड़ा एरिया होता है। अगर आप उसमें एलिवेशन डिफरेंस को देखें तो 1 किलोमीटर के अंदर आपको कुछ पीक्स भी मिलेंगे, डिप्रेशंस भी मिलेंगे, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे इस तरह के जो सैटेलाइट्स हैं उसमें 1 बाय 1 किलोमीटर के पिक्सल के अंदर वो सारी जो वैल्यूज हैं वो एवरेज आउट हो जाएंगी, ठीक है? एज कंपेयर टू आस्टर, आस्टर में क्या है कि आपके पास 30 मीटर साइज है, पिक्सल का साइज जो है वो बहुत ही छोटा है, ठीक है? कहाँ पे 1 किलोमीटर और कहाँ पे आपके पास 30 मीटर। मीन्स के इसके अंदर मिलियंस ऑफ 30 मीटर्स के पिक्सल्स होंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपके पास 30 मीटर का जो आपके पास एलिवेशन जो मॉडल होगा वो ज्यादा बेहतर और डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देगा किसी भी ग्राउंड सरफेस की, ठीक है? आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको या तो बहुत यहाँ पे जो कलर शेड्स हैं, सॉरी जो ग्रे शेड्स हैं वो आपको बहुत कम मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे जो शेड्स ऑफ ग्रे हैं वो काफी ज्यादा प्रोमिनेंट आपको यहाँ पे नजर आएंगे, ठीक है? क्योंकि यहाँ पे पिक्सल साइज बहुत छोटा है। जब आप इसको जूम करेंगे इसके अंदर आपको काफी ज्यादा माइनर डिटेल जो है वो इसके अंदर मिलेगी, लेकिन यहाँ पे आपको वो माइनर डिटेल जो है वो नहीं मिलेगी, ठीक है? क्योंकि इसमें पिक्सल साइज जो है वो ज्यादा है। ऑलराइट, सो दिस इज अ काइंड ऑफ एलिवेशन मॉडल इन 3D व्यू। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 3D व्यू है उसी तरह के एलिवेशन मॉडल का, और ये आप देखें कि डिफरेंट जोन्स आपको नजर आ रहे हैं। तो ये एलिवेशन जोन, अब देखें यहाँ पे तो वो एलिवेशन थी, लेकिन इसके पैरेलल यहाँ देखें तो यहाँ पे तो आपके पास वो एलिवेशन, यहाँ पे वो डाटा ही नहीं है, ठीक है? तो यहाँ पे आपके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है? ये इन्वायरमेंट है। तो लेकिन जैसे आप नीचे जाते हैं तो आपके पास ये इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, ठीक है? ये डिप्रेशन में आ जाते हैं आप, तो सिमिलरली ये एक पीक है, ये डिफरेंट पीक्स हैं, ठीक है? ये डिप्रेशन है, ये छोटी रिजेस हैं, आप इसको देख सकते हैं। ये सारा जो है वो अ काइंड ऑफ बेसन है जहाँ पे जो है वो अकमुलेशन होती है, ड्रेनेज से जो वाटर नीचे जाता है, ठीक है? तो इस तरीके से दिस इज अ काइंड ऑफ डिजिटल एलिवेशन मॉडल जिसमें डिफरेंट जोनिंग कर दी गई है एलिवेशन डिफरेंस के हिसाब से, ठीक है? ऑल राइट, सो नाउ देयर इज अनदर टर्मिनोलॉजी दैट इज कॉल्ड एज डिजिटल सरफेस मॉडल, दैट इज आल्सो कॉल्ड एज DSM। सो DSM इज अ काइंड ऑफ सरफेस मॉडल विच कैप्चर्स द नेचुरल एंड बिल्ट फीचर्स ऑन द अर्थ सरफेस, ठीक है? सो DSM इज अ काइंड ऑफ DTM, ठीक है? और ये करता क्या है, कैप्चर्स द नेचुरल एंड बिल्ट फीचर्स ऑन द अर्थ सरफेस। अब ये कैप्चरिंग कैसे होती है, कैप्चरिंग इस तरह से होती है कि जैसे आपके पास रेडार या लाइडार सिस्टम जो है ना, ये हमने मिड टर्म के बाद इसको फर्दर डिस्कस करेंगे, ये एक्टिव रिमोट सेंसर्स है, ठीक है? ये जो एक्टिव रिमोट सेंसर्स हैं
ये अर्थ को क्या कहते हैं उसे, उसकी स्कैनिंग करते हैं। जनरली ये एयरबोर्न होते हैं, आपके एयरप्लेन्स यूज होते हैं लाइडार सर्वे के लिए, लेकिन अब जो है वो ड्रोन टेक्नोलॉजी आ गई है, तो ड्रोन बेस्ड लाइडार्स भी यूज होते हैं, जिससे आप किसी भी पर्टिकुलर एरिया का डिजिटल एलिवेशन मॉडल भी प्रिपेयर कर सकते हैं और उसका सरफस मॉडल भी प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें यही होता है कि आप सिग्नल्स को सेंड करते हैं, लाइट सिग्नल्स को, और वो ग्राउंड के साथ जो है वो रिफ्लेक्ट करता है, स्ट्राइक बैक करता है, और उसके बाद वो वापस सेंसर की तरफ आता है। तो उसका जो डिस्टेंस है, ट्रेवल टाइम आपको पता होता है, डिस्टेंस आप फाइंड आउट कर लेते हैं, और इस तरीके से डिफरेंट फीचर्स का आपके जो जो प्लेन है या जो ड्रोन है उसकी हाइट के साथ जो है वो जो उसके साथ जो उसका डिस्टेंस बनता है उसके बेस के ऊपर जो सरफेस है वो अर्थ की वो स्कैन हो जाती है। ठीक है, सो ओवर हियर यू कैन सी दैट कि आपके पास किसी भी पर्टिकुलर, ये किसी पर्टिकुलर एरिया का ये जो जो इसकी रेजोल्यूशन है वो 2 मीटर है। ठीक है, 2 मीटर रेजोल्यूशन के ऊपर आप देख सकते हैं, और इसकी जो वर्टिकल एक्यूरेसी है ±2 सेंटीमीटर। सो दिस इज अ वेरी हाई रेजोल्यूशन डिजिटल एलिवेशन मॉडल। कहाँ पे आप 1 किलोमीटर रेजोल्यूशन की बात करते हैं, कहाँ पे आप 30 मीटर की, लेकिन कहाँ पे आप 2 मीटर की रेजोल्यूशन, उसमें भी वर्टिकल एक्यूरेसी ±2 सेंटीमीटर है। तो दिस इज वेरी वेरी गुड रेजोल्यूशन डेटा। आप देख सकते हैं कि इसमें ये आपके पास अ काइंड ऑफ फॉरेस्ट है यहाँ पे, या आपके पास जो है वो ट्रिम्ड एरिया है किसी भी मतलब किसी भी रीजन के अंदर, उसके बाद ये आपके पास वाटर बॉडीज हैं। ठीक है, तो इसको आप जो लाइडार होता है उससे उसका जो डाटा होता है वो इतना रिफाइन होता है कि उसमें आप ये जो डिफरेंट टाइप के फीचर्स को आप अनसेलेक्ट भी कर सकते हैं और सेलेक्ट भी कर सकते हैं। लेट्स सपोज आपको बेयर अर्थ मॉडल चाहिए, आप ये सारी इंफॉर्मेशन जो है इसको रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, ये जो फॉरेस्ट उसके ऊपर है, वेजिटेशन कवर है, ये सारा रिमूव हो सकता है डिजिटली, क्योंकि ये सारे आपके पास डाटा क्लाउड होता है। डाटा क्लाउड जो होता है उसकी मदद, उसके अंदर से आप ये जो ग्राउंड से ऊपर वाले पॉइंट्स हैं आप इनको डिलीट कर देते हैं। तो इस तरह से आपके पास बेयर अर्थ मॉडल भी आ सकता है। उसके अलावा आप डिफरेंट जो फीचर्स हैं, जो डिफरेंट यहाँ पे वेजिटेशन है या ग्रासी लैंड है, ये सारों की आप अमाउंट भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि कितने एरिया के ऊपर जो है वो आपके पास जो है वो वेजिटेटेड लैंड है, कितने एरिया के ऊपर फॉरेस्ट हैं, कितने एरियाज के ऊपर वाटर बॉडीज हैं। तो इस तरह से आप क्रॉस सेक्शंस भी ड्रॉ कर सकते हैं, आप लैंडस्लाइड्स को डिटेक्ट कर सकते हैं, फ्रेशली जो ट्रिगर्ड लैंडस्लाइड्स होती हैं, स्पेशली जो फॉरेस्ट के अंदर जो लैंडस्लाइड होती हैं वो अगर जंगल है वहां पे तो वो आपको नजर नहीं आएंगी, लेकिन जब आप उसमें से लाइडार की मदद से स्कैनिंग करते हैं और ऊपर से जो है वो फॉरेस्ट वाली लेयर को निकाल देते हैं, तो आपको नीचे से ग्राउंड नजर आ जाएगा जहां पे लैंडस्लाइड हुई होगी। ठीक है, तो इस तरह से जो है वो लाइडार का जो डाटा है दैट इज वेरी पावरफुल, और इसको आप जब यूज करते हैं तो इससे आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स हैं अर्थ से रिलेटेड वो आप उनको स्टडी कर सकते हैं, उनकी मूवमेंट को देख सकते हैं। सिमिलरली आप ग्लेशियर्स की जो रिट्रिशन है, ग्लेशियर्स किस तरीके से मूव करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो चेंजेस आ रही हैं, ग्लेशियर्स की पोजीशन जो है वो चेंज हो रही है, स्नो मेल्टिंग हो रही है, सारी जो डेफर्मेशन हैं, ग्राउंड की जो डेफर्मेशन है वो सारी जो है वो लाइडर बेस्ड जो आपके पास जो डिजिटल एलिवेशन मॉडल होता है उसकी मदद से आप उसको डिटेक्ट कर सकते हैं। नाउ सैम्पलिंग अप्रोचेस फॉर डीटीएम, आप किस तरह से जो है वो डीटीएम जो है वो क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब आप सर्वे शीट्स बनाते हैं तो आप करते क्या हैं, आप एक्चुअली फील्ड में जाते हैं। ठीक है, आप एक प्लान करते हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया को आपने मैप करना है, फिर उसके बाद आप उसका हॉरिजॉन्टल कंट्रोल स्टैब्लिश करते हैं, फिर उसके बाद आप उसका वर्टिकल कंट्रोल स्टैब्लिश करते हैं, फिर आप कंटूरिंग करते हैं, और वहां पे आपने ये देखा होगा कि एलिवेशन के जो पॉइंट्स आप लेते हैं, डिफरेंट शॉट्स जो लेते हैं वो क्या होते हैं, रेगुलर होते हैं या इरेगुलर होते हैं, वो इरेगुलर होते हैं। इट मीन्स कि आप उनका जो डिस्टेंस होता है आपस में वो वेरी करता है। उसकी रीजन क्या है, क्योंकि आप ये देखते हैं कि जहां पे एलिवेशन का डिफरेंस बहुत ज्यादा नहीं वहां पे आप 2-3 शॉट्स लेके उस एरिया को कवर कर लेते हैं, लेकिन जहां पे एलिवेशन डिफरेंस ज्यादा है वहां पे आप क्या करते हैं, वहां पे आप ये करते हैं कि फिर वो जो शॉट्स हैं वो ज्यादा लेते हैं। ठीक है, ताकि वो जो
ओवरऑल जो वहां पे जो स्लोप है उसको आप क्या कहते हैं उसे अच्छे तरीके से ऑब्जर्व कर सकें कि मतलब वहां पे ओवरऑल वेरिएशन क्या है एलिवेशन की। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जहां पे फ्लैट लैंड होती है वहां पे आपके शॉट्स का आपस में डिस्टेंस बढ़ जाता है, लेकिन जहां पे एरिया के अंदर अप्स एंड डाउन ज्यादा मतलब हो रहे होते हैं, एरिया फ्लैट नहीं है, तो वहां पे जो शॉट्स होते हैं उनका आपस में डिस्टेंस जो है वो आपके इंस्ट्रूमेंट से कम हो जाता है। ठीक है, तो इट मीन्स हाउ वी आर कलेक्टिंग दी एलिवेशन हाइट्स, जो उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो किस तरह से कर रहे हैं, उसके लिए आपके पास है टू टाइप ऑफ सैम्पलिंग टेक्निक्स हैं। वन इज सिस्टमेटिक, अनदर इज अडैप्टिव। ठीक है, सिस्टमेटिक क्या होती है, बेस्ड ऑन डेटा सैंपल्ड ऑन आर रेगुलर ग्रिड। ठीक है, जो सिस्टमेटिक अप्रोच है इससे आप क्रिएट करते हैं डिजिटल एलिवेशन मॉडल सर्फेस, कि इसमें क्या होता है आपके पास जो सरफेस क्रिएट होती है उसमें इस तरह से ग्रिड्स होते हैं। ठीक है, और हर ग्रिड की रेगुलर इंटरवल के ऊपर आप एलिवेशन की वैल्यू लेते हैं। ठीक है, तो जो रेगुलर इंटरवल पे जो आप वैल्यूज रिकॉर्ड करते हैं डिफरेंट डिफरेंट आपके पास जो मतलब डिफरेंट टेरेन्स की, तो उसे कहते हैं सिस्टमैटिक अप्रोच। अनदर अप्रोच इज कॉल्ड एज अडैप्टिव, बेस्ड ऑन इररेगुलरली सैंपल्ड डेटा एट सिलेक्टेड लोकेशंस। राइट, इसका क्या मतलब हुआ, जो हम रियली करते हैं, हम लोग जो सर्वेइंग करते हैं उसमें हम कौन सी अप्रोच लगाते हैं, अडैप्टिव। आप लेट सपोज एक पॉइंट आपने यहाँ पे ले लिया, एक आपने पॉइंट यहाँ पे ले लिया, एक शॉट आपने थोड़ा सा दूर ले लिया, फिर आप इसके करीब ले लेते हैं शॉट, यहाँ पे ले लेते हैं, फिर यहाँ पे ले लेते हैं, तो आप इसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि आपके जो सैम्पलिंग टेक्निक है दैट इज अडैप्टिव, कि आपने जहाँ पे कन्वीनियंट था या जहाँ पे जरूरी था आपने डिफरेंट एलिवेशन के शॉट्स ले लिए। ठीक है, दिस इज कॉल्ड एज अडैप्टिव। इससे भी आपने डिजिटल एलिवेशन मॉडल ही बनाना है। ठीक है, लेकिन ये जो सरफेस, ये जो सैम्पलिंग टेक्निक, इसे कहते हैं अडैप्टिव, इसको टिन भी कहते हैं, ट्राई एंगुलर इरेगुलर नेटवर्क। ठीक है, ट्राई एंगुलर इरेगुलर नेटवर्क इसे कहते हैं, जो टिन सर्फेस, इसको हम नेक्स्ट स्लाइड्स में डिस्कस करते हैं, लेकिन यहाँ पे आपने सिर्फ ये देखना है कि सिस्टमेटिक अप्रोच है डीटीएम बनाने की और एक है अडेप्टिव अप्रोच। ठीक हो गया, और यहाँ पे बेसिक जो जो आपकी डिजिटल एलिवेशन मॉडल जो है उसकी डेफिनेशन क्या है, कि सेट ऑफ रेगुलरली स्पेस्ड। ठीक है, इसमें डीटीएम में रेगुलरली भी हो सकता है और इररेगुलरली भी हो सकता है। ठीक है, कि इसके अंदर अगर वो डीटीएम जो डीईएम से बनेगा, मतलब जो आपके पास डीटीएम है उसे भी डीटीएम ही कहेंगे हम, और जो जो सरफेस मॉडलिंग होगी, और जो इररेगुलर सरफेस जो डीईएम है उससे भी जो आपके पास जो सरफेस मॉडल बनता है उसको डीटीएम ही कहेंगे। लेकिन क्या है कि टू टेक्निक्स है, रेगुलर या इररेगुलर सैंपलिंग जो मेथड है वो कौन सा आपने अडॉप्ट किया। ठीक हो गया, तो यहाँ पे हमने ये चीज देखी कि जो सिस्टमेटिक है उसमें जाहिर है जो डिजिटल एलिवेशन मॉडल होता है उसमें रेगुलर स्पेस एलिवेशन पॉइंट्स होते हैं, जो सैटेलाइट डेटा है आपका वो आपका जो है वो सिस्टमेटिक अप्रोच की बेस के ऊपर काम करता है, लेकिन जो आप मैनुअली करते हैं उसमें ज्यादातर आप अडेप्टिव जो अप्रोच है उसको आपने जो है वो उसको यूज करके तो आप टिन सर्फेस जनरेट करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये दो सिस्टमैटिक जो है दो आपके पास सैम्पलिंग अप्रोचेज हैं, वन इज सिस्टमैटिक, अनदर इज दी अडैप्टिव। कंसिडरेशन टू यूज डीईएम एंड टिन डेटा इन जीएएस। अब आपने किसी जगह पे डीईएम यूज करते हैं, किसी जगह पे आप टिन डेटा यूज करते हैं, तो डिपेंड करता है कि आपके पास जो है वो सबसे पहले नेचर ऑफ द टेरेन, टेरेन कैसा है, फिर आपने देखना है कि पर्पस ऑफ मॉडलिंग क्या है, फिर उसके बाद नीड फॉर स्पेसिफिक एप्लीकेशन, कहाँ पे आपने उसको अप्लाई करना है, मेथड ऑफ डाटा एक्विजिशन। फॉर एग्जांपल आपके पास बहुत सारा फ्लैट एरिया है, लेकिन अब आप ये कहते हैं जी कि हमने इस फ्लैट एरिया की जो है ना वो रेगुलर सैम्पलिंग करनी है। ठीक है, और हो सकता है कि उस एरिया के अंदर एलिवेशन डिफरेंस ज्यादा से ज्यादा 25 से 30 फीट हो। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो 1 बाय 1 किलोमीटर अगर एरिया है तो ये बहुत कम एलिवेशन डिफरेंस है,
तो अगर आप इसमें ये समझते हैं कि इसमें 10 बाय 10 फिट के रेगुलर इंटरवल के ऊपर हम क्या करते हैं, एलिवेशन की वैल्यूज लेते हैं, तो आपको पता है कि इट विल टेक लॉट्स ऑफ टाइम कि आपने इतनी ज्यादा वैल्यूज, और हो सकता है कि उसमें आपको पूरा एक जो है ना वो वीक लगेगा, पूरे हर 10 फिट के बाद आप एक एलिवेशन की जो है वो पॉइंट जो है ना वो उसकी मेजरमेंट कर रहे हैं। तो लेकिन अगर आपने टाइम बचाना है तो फिर आप अडेप्टिव अप्रोच अपनाएंगे। अडेप्टिव अप्रोच में आप कहेंगे कि जहां जहां पे एलिवेशन की थोड़ी बहुत चेंजेस है वहां पे आप वैल्यूज ज्यादा ले लें, और जो बिल्कुल फ्लैट एरिया वहां पे आप वैल्यूज कम ले लें। तो इन दिस वे आप, हो सकता है कि वो जो 1 हफ्ते का जो रेगुलर सैम्पलिंग आपने करके डाटा लेना है, वो हो सकता है कि आप चंद घंटों के अंदर जो है वो पूरे एरिया को कवर कर लें बाय अडॉप्टिंग दी जो आप अडेप्टिव टेक्निक, राइट? ऑल राइट, सो हेयर यू विल सी द मोर क्लासिफ मोर क्लैरिफिकेशन, लाइक वी हैव रियल वर्ल्ड लाइक दैट। अब आप जब सिस्टमेटिक सैम्पलिंग करेंगे तो आपके पास इस तरह से रेगुलरली स्पेस्ड आपके पास सारी एलिवेशंस की पॉइंट्स, एलिवेशन के पॉइंट्स आ जाएंगे, ठीक है? तो यहाँ पे आपके पास क्या हो रहा है, अडेप्टिव सैम्पलिंग में आपने अपनी मर्जी से कुछ पॉइंट्स लिए और उनकी जो है वो सैम्पलिंग जो है वो आपने बेस्ड ऑन यूअर कन्वीनियंस और बेस्ड ऑन द रिक्वायरमेंट या डाटा के जो नेचर ऑफ द फीचर, आपने जो है वो एलिवेशन के पॉइंट्स ले लिए, ठीक है? सो दैट इज कॉल्ड एज अडेप्टिव सैम्पलिंग, ठीक है? ये सिस्टमेटिक सैम्पलिंग है। तो ठीक हो गया। अब यहाँ पे अगर आप आर टूल बॉक्स में जाएं जीआईएस में, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये डिफरेंट जो टूल्स नजर आएंगे, इसके अंदर एक है टेरेन का टूल है। यहाँ पे आप जाएं तो यहाँ पे जो है वो इस ये डिफरेंट स्टेप्स हैं जिसको फॉलो करके आप जो है वो एक अपनी जो टिन सरफेस है उसको क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है? फॉर एग्जाम्पल आपके पास सर्वेइंग से जो है वो सारे पॉइंट्स आपके पास एक्स वाई की फॉर्म में है, उनकी एलिवेशन भी गिवन है, तो उनको आप उनको पहले एक्सेल शीट में लेके आए, उनके कोऑर्डिनेट्स वहां पे लिखें, और उसके बाद आप उसको जो है वो अपलोड कर लें जीआईएस के अंदर। जब यहाँ पे लेके आएंगे तो फिर आप उसमें जो है वो, दिस इज अ कम्प्लीट प्रोसीजर वहां पे गिवन है कि आपने एक्स वाई जो है उसके कोऑर्डिनेट्स तो फिक्स हो जाएंगे, लेकिन उसमें उसके अंदर आप जी वैल्यू दे देते हैं, जी मीन के एलिवेशन वैल्यूज। तो एलिवेशन वैल्यूज को जब वो आपका जो है वो सॉफ्टवेयर रीड करता है तो उसकी बेस के ऊपर फिर वो क्या करता है, आपके लिए वो डिजिटल एलिवेशन मॉडल जो है बेस्ड ऑन टिन सरफेस जो आपकी मेथोडोलॉजी है उसकी बेस के ऊपर वो आपको टिन सरफेस जो है वो जनरेट कर देगा, और वो आपके पास फिर टिन सरफेस से ही आपके पास कंटूरिंग भी हो सकती है, और आपकी जो शीट है जो भी आपने मैन्युअली ड्रॉ की है उसको आप इस टेक्निक से जीआईएस के अंदर उसको वैलिडेट भी कर सकते हैं कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो किस तरीके से कंटूरिंग ड्रॉ करता है, ठीक है? तो लास्ट टाइम मैंने ये असाइनमेंट भी दी थी स्टूडेंट्स को, क्योंकि उन्होंने सर्वे कैंप कर लिया हुआ था और उसकी बेस के ऊपर उनका जो है वो, उन्होंने जो शीट थी अपनी उसको डिजिटाइज किया, डिजिटाइज करके उन्होंने टिन जो सरफेस मेथोडोलॉजी है उसको यूज करके, तो उन्होंने जो है वो क्या कहते हैं उसे, जो डिजिटल जो शीट मॉडल था, जो एक उन्होंने क्या कहते हैं उसे डीटीएम क्रिएट की थी वो सबमिट की थी, और उसका कंपैरिजन जो था वो जो मैन्युअली जो उन्होंने शीट बनाई थी उसके साथ भी किया था, ठीक है? तो प्रॉबेबली दैट वाज अ रियली गुड थिंग के लोगों ने एफर्ट जरूर की थी लेकिन परफेक्ट रिजल्ट्स नहीं आए थे। लेकिन अभी क्योंकि आपका सर्वे कैंप हुआ नहीं है तो इसलिए मैं कोई इस तरह की एक्सरसाइज तो आपको नहीं दूंगा, लेकिन दिस इज माइट पॉसिबल के कोई हाइपोथेटिकल एग्जांपल आपको दे दी जाए कुछ डेटा दे के, कि आप उससे अपनी जो टेन सरफेस है उसको क्रिएट करें, ठीक है? ऑल राइट, तो इस तरह से जो टिन सरफेस या जो अडेप्टिव सैम्पलिंग है उसमें आपके पास जो डेटा पॉइंट्स आते हैं तो उसमें ये ट्राइंगल्स ही बन जाती है, जब आप उसको ज्वाइन करते हैं तो ट्राइंगल्स ही बन जाती है, लेकिन जब इनको ज्वाइन करते हैं तो ये आपके पास जो है वो ग्रिड्स की फॉर्म में आ जाता है, स्क्वायर की फॉर्म में आ जाता है, ठीक है? तो ये इसमें डिफरेंस है,
यहाँ पे आपके पास ये जो टेरेन सरफेस बनती है इसमें ट्राइंगल्स बनती हैं, इसमें क्या बनते हैं स्क्वायर ग्रिड्स बनते हैं, जो रेगुलरली सैंपल्ड डेटा होता है एलिवेशन पॉइंट्स का उससे। ये आपने इस चीज को याद रखना है। ऑल राइट, सो ओवर हियर यू कैन सी दैट ग्रिड डीटीएम टेरेन रिलीफ रिप्रेजेंटेशन। यहाँ पे आप देखें तो ये आपके पास जो है ना रेगुलरली स्पेस्ड डेटा यहाँ पे यूज हुआ है, तो यहाँ पे ये आपके पास डीईएम बेस या क्या कहते हैं उसे सिस्टमेटिक सैम्पलिंग की बेस के ऊपर ये ग्रिड लगे हुए हैं। आप ये देख सकते हैं ये सारे ग्रिड्स हैं स्क्वेयर की फॉर्म में, ठीक है। तो इस तरीके से आप ग्रिडेड नेटवर्क के थ्रू जो है वो डिजिटल एलिवेशन मॉडल जो है वो क्रिएट होते हैं। जो सेटेलाइट बेस्ड डाटा होता है वो उसके अंदर ज्यादातर डीईएम या सिस्टमेटिक सैम्पलिंग की जाती है, और उसी की बेस के ऊपर फिर आप क्या कर सकते हैं, आप कंटूर्स जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। और जो आपके पास टिन सरफेस होती है, ट्राई एंगुलर इरेगुलर नेटवर्क से जो कंस्ट्रक्ट होती है, आप यहाँ पे देखेंगे आपके पास ये ट्राइंगल्स बन जाती हैं। इसमें क्या है कि जहाँ पे आप ये देखेंगे डिप्रेशन ज्यादा है, जहाँ पे चेंज इन एलिवेशन ज्यादा है, वहां पे आपके पास जो ट्राइंगल्स हैं इसका साइज छोटा होगा, और जहाँ पे आपका फ्लैट एरिया है वहां पे ट्राइंगल्स का साइज जो है वो बड़ा होगा, आप इसमें देख सकते हैं, राइट। तो इट ऑल डिपेंड्स के अगर आपने ये सर्वेइंग के थ्रू की है तो डेफिनेटली यू नीड टू टेक बिग शॉट्स, लॉन्गर शॉट्स ऑन अ फ्लैट सरफेस एंड शॉर्टर डिस्टेंस शॉट्स ऑन दी स्मॉलर ऑन दी सर्फेसिस, दोज आर मोर इरेगुलर एंड दोज हैव मोर चेंज इन एलिवेशन, राइट। ऑलराइट, जो सैटेलाइट बेस्ड टेक्नोलॉजी है उसमें क्योंकि डीईएम क्रिएट होता है उसमें सिस्टमेटिक सैम्पलिंग मेथडोलॉजी यूज की जाती है, क्योंकि सैटेलाइट जो है वो स्पेसिफाइड पॉइंट्स के ऊपर जो है वो एलिवेशन की जो वैल्यूज है वो रिकॉर्ड करता रहता है, ठीक है। क्योंकि उस सैटेलाइट ने ऑटोमेटिकली करना है, तो इसलिए इट डज नॉट मैटर फॉर इट कि वो आपके डिप्रेशन बहुत ज्यादा नीचे है, ऊपर है, कैसी है, क्योंकि उसने जो भी शॉट्स लेने हैं वहां पे जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की बेस के ऊपर उसने वो शॉट्स ले लेने हैं और वो डिजिटली रिकॉर्ड हो जाने हैं। ऑल राइट, सो करेक्टरिस्टिक्स ऑफ आर डीईएम, डीईएम के करेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो डीईएम में फॉर एग्जाम्पल आपके पास किसी भी पर्टिकुलर एरिया का एक एक छोटा सा जो एक टाइल आपके पास अवेलेबल है, या कुछ एरिया जो है उसको आप जो है वो किसी भी पर्टिकुलर एरिया का जो डिजिटल एलिवेशन मॉडल है उसमें से कुछ पर्टिकुलर जो आपका जो स्टडी एरिया उसको आप एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, तो जब आप उसके उसके जो है वो स्ट्रक्चर को देखते हैं, तो वो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है कि आपके पास जो है वो इस तरीके से आपके पास जो एलिवेशन पॉइंट्स हैं वो इस तरीके से आपस में क्या कहते हैं वो सिमेट्रिकल होते हैं, कि उसके जो डिस्टेंसेज हैं और ये इस तरफ का डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस, ये सारा आपस में बराबर होता है, ठीक है। तो इस तरह से सिस्टमेटिकली ये अरेंज्ड होते हैं, ये सारे क्या है एलिवेशन पॉइंट्स हैं, ठीक है, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के ऊपर, रेगुलर डिस्टेंस के ऊपर। तो जो आप पर्टिकुलर एरिया को एक्सट्रैक्ट करते हैं, लेट्स सपोज उसे आप कहते हैं ब्लॉक, टाइड टू अ पर्टिकुलर मैप सीरीज आ जियोग्राफिक रेक्टेंगल ऑफ 7.515 एंड 30 मिनट्स एटसेट्रा। आपको पता है कि जो आपके जो मैप्स होते हैं डिपेंडिंग अपॉन द स्टडी एरिया, वो डिग्रीज में हो सकते हैं, वो मिनट्स में हो सकते हैं, और वो सेकेंड्स में भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आप क्या कर रहे हैं, आप इसमें फिर वो जो ब्लॉक्स होते हैं डिफरेंट ब्लॉक्स को जब आप डाउनलोड करते हैं, तो उसमें ब्लॉक का जो साइज है वो 7.5 बाय 7.5 हो सकता है, 15 मिनट्स बाय 15 मिनट्स हो सकता है, 30 मिनट्स बाय 30 मिनट्स हो सकता है। जितना एरिया बढ़ता जाएगा फिर आप डिग्रीज में भी चले जाएंगे, एरिया अगर छोटा है तो आप सेकेंड्स में भी उस ब्लॉक को डिफाइन कर सकते हैं जिसके अंदर आपका एरिया लेट्स सपोज इस पर्टिकुलर जोन के अंदर आता है, ठीक है। तो आप उसके लिए ये वाला ब्लॉक लेते हैं, राइट। अच्छा, उसके बाद इसमें एक और आइटम जिसे कहते हैं प्रोफाइल, लीनियर एरे ऑफ रेगुलरली स्पेस्ड सैंपल्ड एलिवेशन पॉइंट्स, स्पेसिंग डिपेंड्स अपॉन स्पेशियल रेजोल्यूशन। यहाँ पे भी वही बात आई कि ये जो ग्रिड का साइज है ये कितना होना चाहिए, ये स्पेशियल रेजोल्यूशन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये जो लीनियर एरे ऑफ रेगुलर स्पेस सैंपल्ड एलिवेशन पॉइंट्स हैं इसको हम कहते हैं प्रोफाइल। ये आपका क्या है, ये प्रोफाइल है, ठीक है। ये आप इसको देख लें कि ये जैसे ये प्रोफाइल डिफरेंट आप देख सकते हैं, प्रोफाइल 1 2 3 4 5 6, इस तरह से ये आपस ये इस तरह से आपके पास जो है वो क्रॉस
कॉलम्स की फॉर्म में, ये आपके पास सारा जो डेटा है ये इस तरीके से एलिवेशंस का अरेंज होगा, प्रोफाइल्स की, प्रोफाइल उसको कहते हैं प्रोफाइल, कि आपका जो पर्टिकुलर एरिया कौन से प्रोफाइल में है, ठीक है। एक आप एक स्टार्टिंग पॉइंट है, जस्ट फॉर ये स्टार्टिंग पॉइंट है, और यहाँ से आपके पास आ जाएगा प्रोफाइल 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इस तरह से वो कंटिन्यू रहेगा, ठीक है। उसके बाद एक है एलिवेशन पॉइंट, थ्री टाइप्स। अब इसमें एलिवेशन, ये सारे जितने भी ये आपको सर्कल्स नजर आ रहे हैं ये सारे क्या हैं, ये एलिवेशन पॉइंट्स हैं, ठीक है। सो वी आर टॉकिंग अबाउट दी करेक्टरिस्टिक्स ऑफ आर डीईएम, के डीईएम के डिफरेंट जो कंपोनेंट्स हैं उसको हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। अच्छा, कुछ होते हैं रेगुलर पॉइंट, मतलब ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये वाले, ये सारे क्या हैं जो इसके अंदर हैं, ये सारे क्या है, इनको कहते हैं रेगुलर पॉइंट्स, ठीक है। उसके बाद कुछ हैं फर्स्ट पॉइंट्स, तो फर्स्ट पॉइंट जो है वो ये देखें, जो बड़े सर्कल्स हैं इसको यहाँ से, ये भी फर्स्ट पॉइंट है, ये भी फर्स्ट पॉइंट है, ये भी फर्स्ट पॉइंट है, ये आप देख लें, ये सारे क्या हैं, ये फर्स्ट पॉइंट्स हैं किसी भी प्रोफाइल के शुरू होने से पहले, जहाँ से प्रोफाइल शुरू होता है। और एक है कॉर्नर पॉइंट्स, तो जो फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पे वो कॉर्नर पॉइंट भी बन जाता है। अब ये देखें, ये भी कॉर्नर पॉइंट है, ये भी कॉर्नर पॉइंट है, ठीक है। और ये एक्स डेल्टा एक्स जो है आपस में इनका डिस्टेंस है। अब ये जो अगर स्पेशियल रेजोल्यूशन आपकी 1 मीटर है तो ये 1/1 मीटर होगा, वाई डेल्टा वाई भी 1 मीटर होगा। अगर ये 1 किलोमीटर है तो डेल्टा एक्स हो जाएगा 1 किलोमीटर, ठीक है। अब डेल्टा वाई भी 1 किलोमीटर बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके जो है ना डीईएम के डिफरेंट करेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं, कि ब्लॉक किसे कहते हैं, प्रोफाइल से क्या मुराद है, एलिवेशन पॉइंट से क्या मुराद है, तीन तरह के होते हैं। और उसके बाद जो है ये सारे जो पॉइंट्स होते हैं इनको आपने डिजिटली जियो रेफरेंस किया होता है, सारे एलिवेशन पॉइंट्स होते हैं इनके कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो आप डिटरमिन कर सकते हैं जीआईएस में। जब आप इसको ओपन करते हैं किसी भी स्टडी एरिया के डीईएम को, तो हर पिक्सल का आप जो है वो, हर ग्रिड साइज का जो है वो आप जो जो उसकी जो जियो रेफरेंसिंग है वो आप वहां से फाइंड आउट कर सकते हैं, राइट। सो दिस इज एक्चुअली द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ डीईएम, क्योंकि डीईएम के अंदर रेगुलरली स्पेस्ड एलिवेशन पॉइंट्स होते हैं, तो डेफिनेटली इसके अंदर फिर ये स्क्वेयर्स बने होते हैं, और स्क्वेयर्स में फिर क्या होगा कि हर एलिवेशन पॉइंट का दूसरे एलिवेशन पॉइंट से डिस्टेंस जो है वो सेम होगा, एडजेसेंट जो उसके साथ होगा। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ टिन सर्फिस, जो टिन सर्फिस है हमने ये देखा कि ये इररेगुलरली सर्फिस जो जो होती है, इसमें जो डेटा पॉइंट्स एलिवेशन के वो इररेगुलर होते हैं, उनके जो डिस्टेंस आपस में है वो डिफरेंट होते हैं। जिस तरह से हम टिपिकल सर्वेइंग करते हैं तो उसमें डेटा पॉइंट्स होते हैं वो रेगुलर नहीं होते, तो इसलिए फिर क्या होता है आपके पास जो है वो ट्राई एंगल्स बन जाती हैं, फैसेट्स बन जाते हैं। ट्राई एंगुलर फैसेट्स कॉल्ड लेग्स और एजेस रिप्रेजेंट्स लीनियर टेरेन फीचर, ब्रेक, रिवर, ब्रिजेस, ठीक है, वर्टिसेस एंड नोड्स, पीक्स एंड पिट्स, ठीक है, वेक्टर डेटा फॉर्मेट। अब इसमें जाहिर है कि जब आप ये सारा डेटा नोट करते हैं सर्वेइंग में, तो ये सारा आपके पास वेक्टर डेटा की फॉर्म में आ जाता है, क्योंकि आप डिजिटाइज करते हैं फिर उसको आप जीआईएस के अंदर ले आते हैं, तो इससे आप जो है वो रास्टर भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो ये आपके पास क्या है, ये साइड्स हैं, ये ट्राइंगल की जो है वो आपके पास साइड्स हैं, ये देखिए ये सारी आपकी साइड्स हैं, मतलब आप इसको फेस कह सकते हैं। और ये जो पॉइंट्स हैं ये देखिए, ये वाले ये आपके क्या हैं, ये आपके पास जो है वो इनको क्या कहेंगे, नोड्स हैं। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास नोड्स हैं जो के पीक को शो कर रहे होंगे या वो डिप्रेशन को शो कर रहे हैं। अब यहाँ पे ये पीक को शो कर रहा है और यहाँ पे ये जो नोड है वो डिप्रेशन को शो कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से जहां जहां पे ट्राई एंगल्स आपस में मिल रही हैं, उनके जो नोड्स हैं, जो आप उनके जो ज्वाइनिंग पॉइंट्स हैं वो या तो क्या कहते हैं उसे पीक्स को शो कर रही होती है या वो पिट्स को शो कर रही होती है, बाकी ये जो है ये साइड्स को शो कर रही होती है। आपके पास ये जो है ये ट्राई एंगुलर फेसेस है ये सारी, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, आप इसको जो है वो जो टिन सरफेस है उसको आप इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि ये इररेगुलरली स्पेस्ड एलिवेशन पॉइंट्स होते हैं या हाइट पॉइंट्स होते हैं, तो इनकी ये जो ट्राइंगल का जो साइज है ये बड़ा छोटा हो सकता है। फ्लैट एरिया तो ट्राइंगल का साइज बड़ा होगा, अगर आपका ये क्या कहते हैं उसे ज्यादा मतलब जो सरफेस आपकी स्टीपली इंक्लाइंड है, तो वहां पे ये जो आपके जो फेसेट्स बनेंगे या ट्राइंगल्स बनेंगे उनका जो साइज है वो छोटा हो जाएगा।
All right. Now, there is a very important thing that is also need our attention. Wo kya hai? Impact of the ways of triangulation on the application of a tin for contour interpretation. This is very important. Let's suppose we have these kind of elevation points. ठीक है, हमने ये एलिवेशन पॉइंट जो है वो कलेक्ट किए हैं बेस्ड ऑन द टोपोग्राफिक सर्वे। अच्छा, अब आपने करना क्या है? अब अल्टीमेटली आपने कंटूर्स ड्रॉ करने हैं। ठीक है, अल्टीमेटली आपने करना क्या है? कंटूर्स ड्रॉ करने हैं। तो जब आप फील्ड में जाते हैं तो आपको पता है कि आपको ये कहा जाता है कि जितने पॉइंट्स आपने वहां पे फील्ड में प्लॉट किए हैं, बेहतर ये है कि वहां पे ही आप उसकी कंटूरिंग भी साथ करें। अगर नहीं कर सकते तो फिर ये होता है कि आप उस एरिया की पिक्चर ले लें, उस घर आके आप उसको क्या करते हैं, आप उसको प्रॉपरली जहन में लेके आते हैं कि कहाँ कहाँ पे ये पॉइंट्स थे। आप उन पॉइंट्स की इंफॉर्मेशन भी लेते हैं साथ में, ताकि कल को आपको याद रहे कि आपने कंटूवर्स जो है वो किस तरीके से ड्रा करने हैं, कि डिप्रेशन कहाँ पे आ रहा था, एलिवेटेड पॉइंट कहाँ पे था, स्लोप कहाँ पे माइल्ड थी, कहाँ पे वो मॉडरेट थी, कहाँ पे वो स्टीप थी। तो ये अगर आपके जेहन में पॉइंट्स होंगे तो फिर आप कंटूवर्स ड्रा करेंगे प्रिसाइजली। ठीक है, लेकिन अगर आपको इस तरह से रैंडम डेटा दिया जाता है, जैसे सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर को अगर आप ये पॉइंट्स देंगे तो उसको ये समझ नहीं आएगी कि उसने इंटरपोलेट कैसे करना है, इसने जो मिसिंग पॉइंट्स हैं उनकी जो वैल्यूज कहाँ से कैसे ढूंढनी है। ठीक है, तो इसके लिए क्योंकि आपने मैनुअली सर्वे परफॉर्म किया होगा तो आपको अंदाजा होता है कि आपने कंटूअर्स की जो शेप है वो कैसे ड्रॉ करनी, लेकिन जब आप इसको कंप्यूटर को कहेंगे तो इट मे गेट कंफ्यूज, क्योंकि कंप्यूटर जो है वो इट्स अ काइंड ऑफ मशीन, उसको नहीं समझ आएगी कि आपने इंटरपोलेशन कैसे करनी। इट मीन्स वी शुड हैव सम सॉर्ट ऑफ रूल्स, हमारे पास कुछ रूल्स होने चाहिए, उन रूल्स की बेस के ऊपर आप क्या करते हैं, आप जो है वो जो कंटूअर्स हैं वो ड्रॉ करते हैं कंप्यूटर के अंदर या जीआईएस सॉफ्टवेयर के अंदर। तो उसमें यहाँ पे एक एग्जाम्पल गिवन है कि फॉर एग्जाम्पल आप देखेंगे ये एलिवेशन पॉइंट्स हैं। अब आपने क्या किया कि इन एलिवेशन पॉइंट्स को जब आप मिलाएंगे तो ट्राइंगल्स ऐसी भी बन सकती हैं। आप ये देखें ये क्या है, ये आपने क्या किया, टिन सरफेस जनरेट कैसे करते हैं, आप पॉइंट्स को मिलाते जाते हैं ऐसे, तो ये ट्राइंगल्स बनती जाती हैं। ठीक है, ये सारे आपके क्या है, पॉइंट्स हैं। ठीक हो गया, तो अब इसी डाटा को इस तरीके से भी प्लॉट किया जा सकता है। आप ये देख सकते हैं, इसी डाटा को इस तरीके से भी प्लॉट किया जा सकता है, इस डाटा को इस तरीके से भी प्लॉट किया जा सकता है कि आपने ट्राइंगल्स की शेप, ठीक है, ऐसे भी किया जा सकता है, और उसके बाद इसी बेस के ऊपर ये कंटूअर्स ऐसे ड्रॉ हो सकते हैं, इसके कंटूअर्स ऐसे ड्रॉ हो सकते हैं, इसके कंटूअर्स ऐसे ड्रॉ हो सकते हैं, इसके इस तरह से हो सकते हैं, एंड यू सी दैट वी हैव अ काइंड ऑफ डिफरेंट इंटरप्रिटेशन इन टर्म्स ऑफ ड्राइंग द कंटूअर्स ऑफ द सेम डेटा। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट हाउ वी आर गोइंग टू मेक द टिन सरफेस एंड हाउ द सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर इज गोइंग टू इंटरप्लेट दो सर्फेसेज एंड हाउ इट इज गोइंग टू ड्रॉ द कंटूअर लाइन्स। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, हमें इसका मतलब ये है कि हमें कोई ना कोई मैथडोलॉजी अडॉप्ट करनी पड़ेगी, सो दैट बाय अडॉप्टिंग दैट मैथडोलॉजी वी कैन हैव अ काइंड ऑफ मोर प्रिसाइज कंटूअर्स ड्राइंग। ठीक है, जो कि मतलब जो एक एज पर जो रियल पिक्चर है उसको वो किस तरीके से सॉफ्टवेयर डिपिक्ट करे। ठीक है, इसके लिए हमारे पास कुछ मैथडोलॉजी होनी चाहिए जिसकी बेस के ऊपर आपकी ये इंटरप्रिटेशन जो है वो ठीक रहे, और उसकी बेस के ऊपर जो कंटूर्स हैं वो भी ठीक तरीके से आप उसको ड्रॉ करें। राइट, सो इट्स नॉट वेरी सिंपल कि आपने इरेगुलर जो एलिवेशन का डाटा ले लिया और उसके बाद आपने कंप्यूटर को कहा कि आप इसके कंटूर ड्रॉ कर दें, तो इट्स नॉट दैट सिंपल। इट मीन वी नीड टू अप्लाई सम सॉर्ट ऑफ मैथमेटिकल रूल्स, मे बी वी नीड टू अप्लाई सम सॉर्ट ऑफ मैथडोलॉजी। अब वो जो मैथडोलॉजी क्या है, ठीक है, तो उसमें जो देर आर डिफरेंट मैथडोलॉजीज गिवन इन द कंप्यूटर इन द जीआईएस सॉफ्टवेयर, तो वन ऑफ देम इज डिलोने ट्राइंगुलेशन।
डिलोने ट्राइंगुलेशन जो मेथड है उसकी बेस के ऊपर आप क्या करते हैं, ये इट्स अ काइंड ऑफ इंटरपोलेशन टेक्निक। जैसे आप मैनुअली इंटरपोलेट करते हैं, जब आप सर्वे की शीट ड्रॉ कर रहे होते हैं तो उसमें आप क्या कर रहे होते हैं कि कुछ फ्लैट सर्फेसिस के अंदर आपने ना कोई इमेजिनरी कंटूर की लाइन को ड्रॉ उसमें से गुजारना है। तो आपको, क्योंकि आपके जहन में एरिया होता है, उसको आप इमेजिन करके, जहन के इमेजिनेशन के अंदर वो चीज़ होती है कि यार वहाँ पे एरिया इस तरह का था, तो आप उस तरह से कंटूअर्स की शेप ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। और जहां पे जो आपके जो जो आपके एलिवेशन पॉइंट ज्यादा करीब है, फिर आप वहां पे भी देखते हैं कि यहाँ पे स्लोप कैसी थी उसकी बेस के ऊपर, फिर आप वहां पे कंटूर्स की इंटरपोलेशन खुद से करते हैं, ठीक है। अब आपने कंप्यूटर को ट्रेन करना है कि वो इंटरपोलेट कैसे करेगा, ठीक है। तो उसके लिए मैथडोलॉजी होनी चाहिए, क्योंकि पिछली वाली स्लाइड में हमने देखा है कि वो कंटूअर लाइन्स जो है वो डिफरेंट हो सकती है बेस्ड ऑन ओवर ऑन मैनुअल इंटरपोलेशन, राइट। तो इट मीन्स के हमें कंप्यूटर को जो है बेस्ड ऑन सम एल्गोरिदम उसको ट्रेन करना है, ताकि वो आपके पास मोस्ट रीजनेबल जो है वो जो स्ट्रक्चर है उसको जो है वो कंटूर का उसको क्रिएट करे एज पर द एक्चुअल कंडीशंस। तो इसे जो एक वन ऑफ देम जो मेथड है उसमें उसे कहते हैं डिलोने ट्राइंगुलेशन। इसमें आप क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये आपके पास तीन पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये आपके पास क्या है, तीन पॉइंट्स हैं। तो अब आप सबसे पहले करेंगे क्या कि आपने क्या किया कि इन पॉइंट्स को आपस में मिला दिया, ठीक है, जो आपका फिगर सेकंड है, ये आपने तीनों को मिला दिया, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद आपने, अब क्योंकि ये पॉइंट और इस पॉइंट का आपस में डिस्टेंस और है, इसका और है, इसका और है, तो अब आपने ये देखना है कि पी वन लेट्स सपोज 100 मीटर है, ये है 90 मीटर, तो इसके दरमियान वाली वैल्यू क्या होगी, इस तरह से इसके दरमियान वाली वैल्यू क्या होगी, इसके दरमियान वाली वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो अब हमने इसको इंटरपोलेट करना है, तो सबसे पहले आपने क्या किया, आपने जो है ना वो ये एक ये ट्राइंगल बना ली, ठीक है। अब उसके बाद सेकंड ये है कि आपने इनके बाइसेक्टर्स ड्रॉ किए, मतलब इसका मीडियन आपने ड्रॉ किया तो लाइन यहाँ चलेगी, इसका मीडियन आपने ड्रॉ किया तो लाइन यहाँ चलेगी, ये सारे जो मीडियन हैं तीनों साइड्स के ये यहाँ पे आके ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो ये आपके पास एक एडिशनल पॉइंट यहाँ पे आ गया एलिवेशन का, तो इससे आपके पास ये ना तीन पॉलीगॉन्स बन जाएंगी। ये एक है वी वन, ये वाला जो जोन है सारा ये वी वन है, ठीक है। ये आपके पास वी टू जोन है जो ये वाला यहाँ से है, ये देखिए ये जो जोन है ये आपका क्या है वी टू, इसी तरह से ये जो जोन है आपका ये वी थ्री है, ठीक है। तो ये जो जोन है इसे हम कहेंगे विरोनोए पॉलीगॉन्स, ये जो तीन रीजन्स बने हैं इनको कहते हैं विरोनोए पॉलीगॉन्स, वी वन वी टू एंड वी थ्री, ठीक है। अब ये आपके पास इस तरह से ये जोन्स बनते जाएंगे, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट आपके थ्री पॉइंट है, लेट्स सपोज वो एक पॉइंट यहाँ पे है, एक पॉइंट यहाँ पे है, एक पॉइंट यहाँ था, फिर आप इसकी ये ट्राई एंगल ड्रॉ होगी, ठीक है, इस तरह से, फिर इस तरह से आगे ये किसी और का हिस्सा होगा, ये पॉइंट्स होंगे, ठीक है। इस तरह से ये विरोनोए पॉलीगॉन्स बनती रहेंगी, बाइसेक्टर्स बनते रहेंगे, ठीक है, ये इस तरह से बाइसेक्टर्स बनेंगे, तो आपके पास ये वाले जो पॉइंट्स हैं ये आना शुरू हो जाएंगे, ये वाले, ठीक है। इस तरह से ये पॉइंट्स आपके पास आ जाएंगे और ये पॉलीगॉन्स जो है इनको विरोनोए पॉलीगॉन्स कहते हैं, और इसकी मदद से जो आपके पास जो बाद में जो आपके पास डिलोने ट्राइंगुलेशन से जो आपके पास ये जो एरिया आएगा इसमें कंटूरिंग जो है वो मोर प्रिसाइज तरीके से हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे आपने तीन पॉइंट से शुरू किया था, अभी देखें ये, देखें ये वाला पॉइंट ये पी वन था, ये आपके पास पी टू था और ये पी थ्री था, तो एक्चुअली आपके पास ये वाले पॉइंट्स थे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप ये देखें, आपने ये पॉइंट भी ले लिया, उसके बाद ये पॉइंट भी ले लिया, बाकी जो डाटा इधर था आपका उससे ये भी आ गया, ये पॉइंट भी आ गया, ठीक है। तो ये सारे अननोन पॉइंट्स आपके जो है ना वो अदर डाटा पॉइंट जो आपके लेट्स सपोज यहाँ पे था डाटा, फिर यहाँ पे था, फिर यहाँ पे था, उन सारों के ट्राई एंगल्स बनती गई और विरोनोए पॉलीगॉन्स बनती गई, और आपस में उनको जब आपने इस तरीके से बनाया तो ये जोनिंग हो जाएगी आपकी ये वाली, ठीक है, ये आपकी जोनिंग आ जाएगी, फिर इसमें आपकी कंटूरिंग हो जाएगी और उसकी मदद से फिर आपके पास जो है वो आप वो वाला जो डाटा है उसको कंपेयर भी कर सकते हैं, जो रियल आपके पास अगर उसकी ग्राउंड ट्रूथिंग के लिए उस एरिया को विजिट करें तो आप देख सकते हैं कि अगर तो सॉफ्टवेयर ने सही प्रिडिक्ट किया है तो इट मीन्स कि ये मैथड आपका रीजनेबल है और रीजनेबली करेक्ट है।
और इस तरीके से आप यही मेथड जो है वो बाकी एरियाज में भी अप्लाई कर सकते हैं इन ऑर्डर टू इंटरपोलेट द एरियाज विद मिसिंग एलिवेशन पॉइंट्स एंड टू ड्रॉ द कंटूर्स। इसमें एंकर पॉइंट्स क्या हैं? एंकर पॉइंट जिनका जिसकी हमें एलिवेशन ऑलरेडी गिवन होती है, ओरिजिनल एलिवेशन पॉइंट, जैसे कि P1, P2, P3 जो है, ये क्या है, ये एंकर पॉइंट्स हैं। तो ये आपने इसको याद रखना है, ठीक है। तो दिस इज हाउ यू कैन यूज द डिलोनी ट्राइंगुलेशन मेथड टू इंटरपोलेट द एलिवेशन डेटा टू फाइंड आउट द एलिवेशन ऑफ द पॉइंट वेयर द एलिवेशन इज मिसिंग एंड टू ड्रॉ द कंटूर लाइंस बेस्ड ऑन द विरोनोय पॉलीगॉन्स, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गई होगी इस चीज की। अगर नहीं समझ आई तो लेट मी नो, मतलब इसको दोबारा से भी डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको रिवाइंड करके देखेंगे, दोबारा से इसको समझने की कोशिश करेंगे, तो आई गेस आपको समझ आ जाएगी इस चीज की। अच्छा, उसके बाद एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ टिन और डीईएम्स। कि डेफिनेटली कुछ जगहों पे आप डीईएम्स यूज करते हैं, कुछ जगहों पे आप टिन यूज करते हैं। तो टिन जो है वो यूजली जो छोटे सर्वे आप मैन्युअली जो सर्वे करते हैं उसमें टिन मेथड को अडॉप्ट किया जाता है। लेकिन जब आप बड़े एरिया की बात करते हैं तो सैटेलाइट बेस्ड इमेजरी होती है, उसके अंदर तो डेफिनेटली सिस्टमेटिक सैम्पलिंग होती है, और वो डीईएम जो सिस्टमेटिक सैम्पलिंग से आते हैं आप उसको यूज करते हैं। सो डीईएम में क्या एक्सेप्ट डेटा डायरेक्ट फ्रॉम डिजिटल आल्टीट्यूड मेट्रिसेस, राइट, मस्ट बी रीसैम्पल्ड इफ इररेगुलर डेटा यूज्ड, मे मिस कॉम्प्लेक्स टोपोग्राफिक फीचर्स। लेट्स सपोज अगर आपके पास जो है वो पीक किसी भी पर्टिकुलर एरिया में, यहाँ पे आप देखेंगे एलिवेशन पॉइंट्स, तो आपने इस तरीके से एलिवेशन ली है ना, ये ऐसे एलिवेशन आएगी। लेकिन हो सकता है कि किसी जगह पे टोपोग्राफी बहुत ज्यादा स्टीप थी और आपने बीच वाला पॉइंट मिस कर दिया, तो यहाँ पे जो एलिवेशन थी वो आपने रिकॉर्ड ही नहीं की, क्योंकि यहाँ पे साइड पे एलिवेशन रिकॉर्ड हुई है। इट मीन्स वी मे मिस दिस काइंड ऑफ थिंग इफ द रेजोल्यूशन इज वेरी क्लोज। अगर आपके पास लेट्स सपोज रेजोल्यूशन 1 by 1 किलोमीटर है, तो फिर तो बहुत सारी पीक्स जो है वो मिस हो जाएंगी। मे इंक्लूड रिडंडेंट डाटा इन लो रिलीफ एरियाज। रिडंडेंट डाटा का मतलब क्या है, अगर पूरा एक फ्लैट एरिया है तो फ्लैट एरिया में एलिवेशन डिफरेंस 1 फिट का है, 2 फिट का है, तो अगर आपका जो एलिवेशन है रेजोल्यूशन वो 10 मीटर है या 20 मीटर, तो वो उसके अंदर वो आएगी नहीं एलिवेशन डिफरेंस, राइट। वो सारा आपको एक ही वैल्यू के ग्रिड्स जो है वो वहां पे बन जाएंगे, ठीक है। दिस मीन्स कि वो रिडंडेंट हो जाएगा डाटा की, एक ही एलिवेशन पूरे जोन के अंदर वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। लेस कॉम्प्लेक्स एंड सीपीयू इंटेंसिव। अब ये जो है वो लेस कॉम्प्लेक्स इसलिए है कि जो इसमें क्या है कि वो फिक्स्ड पॉइंट्स के ऊपर एलिवेशन जो है वो रिकॉर्ड होनी है। इसमें सिस्टम ने ये नहीं देखना, सैटेलाइट ने, कि कहाँ पे पीक है या नहीं है, या कहाँ पे डिप्रेशन है या नहीं है। बस इसने फिक्स्ड पॉइंट्स के ऊपर जो है वो एलिवेशन की जो जो वैल्यूज है उसको इसने क्या कहते हैं उसको सेंस कर लेना है, राइट। सिमिलरली टिन्स में क्या होता है, एक्सेप्ट रैंडमली सैम्पल्ड डेटा। अब इसमें क्या होगा कि आपने रैंडमली सैम्पल डेटा जो है वो आपने यूज करना है, ठीक है, उसकी बेस पे टिन सर्फेस बन सकती है विदाउट री सैम्पलिंग। अगर आपने टिन सर्फेस से एलिवेशन डीईएम्स बनाने हैं, तो फिर आपने क्या करना है, उसकी री सैम्पलिंग होगी। ये जैसे ये है, रीसैम्पलिंग का मतलब क्या, डिलोनी ट्राइंगल्स की मदद से आपने फिर बाकी सारी एलिवेशन पॉइंट जो है ना रेगुलर इंटरवल के ऊपर डिटरमिन करने हैं, तब आप डीईएम बना सकते हैं टिन सर्फेस से, ठीक है। लेकिन टेंस जो है उसको डायरेक्टली आपने जो है वो रैंडम डेटा यूज करना है, इररेगुलर सैम्पलिंग डेटा यूज करेंगे, उसमें कोई री सैम्पलिंग करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। एक्सेप्ट लीनियर फीचर्स सच एज कॉन्टूअर्स, ब्रेक लाइंस, रिजेस एंड ट्रफ्स। एक्सेप्ट पॉइंट फीचर्स, स्पॉट्स, हाइट्स, पीक्स, मतलब ये जो भी आप पॉइंट्स देते जाएंगे उसके अकॉर्डिंगली वो टिन सरफेस जनरेट होना शुरू हो जाएगी। उसकी डेंसिटी हमें पता होनी चाहिए, उसकी हमें हाइट पता होनी चाहिए। वेरी डेंसिटी ऑफ सैंपल पॉइंट्स अकॉर्डिंग टू द टेरेन कॉम्प्लेक्सिटी। दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट जो उसका जो बेनिफिट है कि जहां पे डिप्रेशन होगी वहां पे, लेट्स सपोज ये फ्लैट एरिया और ये यहाँ पे डिप्रेशन आ गई, अब यहाँ पे आपके पास ज्यादा एलिवेशन के पॉइंट्स आएंगे, ये देखें, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके पास एलिवेशन के, अगर लेट्स सपोज ये स्लोप है तो ये आपका पॉइंट ज्यादा है, लेकिन ये जो सरफेस है यहाँ पे आपके जो एलिवेशन पॉइंट्स हैं वो बहुत कम होंगे, ठीक
ठीक है, अगर ये फ्लैट एरिया है तो ये आपके पास ये देखेंगे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, तो ट्राइंगल जो इससे बनेगी वो भी ज़्यादा बड़ी होगी। तो इट मीन्स कि ये हमें फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि हमने कहाँ पे ज़्यादा शॉर्ट्स लेने हैं और कहाँ पे कम शॉर्ट्स लेने हैं। ठीक है, तो यहाँ तक हम इसको डिस्कस करते हैं, और इस वीक के लिए मेरे ख्याल में इतना ही काफ़ी है, और दूसरी वीडियो मैं रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूँ, तो यही वीडियो इसके लिए है। स्लाइड्स भी आप देखेंगे कि बहुत कम मैंने कवर की हैं इस वीक के अंदर, ताकि आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आए कि ये जो 3D इंटरप्रिटेशन है, जो 3D फीचर्स हैं, उसको आप GIS के अंदर डील कैसे करते हैं। इंशाल्लाह आप एक एक्सरसाइज भी करेंगे जिसमें आप ये देखेंगे कि DEM से आप डिफरेंट अदर काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन जो है उसको कैसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, आप DEMs को 3D जो है वो उसको 3D शेप में कैसे लेके आएंगे, किस तरीके से आप उसको विजुअलाइज कर सकते हैं, DEM की मदद से आप किस तरह से क्रॉस सेक्शन ड्रॉ कर सकते हैं, आप जो है वो किस तरह से जो है वो डिफरेंट अदर जियोमॉर्फोलॉजिकल फीचर्स जो है वो आप डिटरमिन कर सकते हैं, आप रिकग्नाइज कर सकते हैं यूजिंग द DEM ऑफ अ पर्टिकुलर एरिया। ठीक है, तो इस वीक तक यही एक ही वीडियो होगी इंशाल्लाह। तो नेक्स्ट वीक आई विल सी कि अगर थोड़ा बहुत जो क्या कहते हैं उसे हमने अगर आगे कवर करना हुआ मिड टर्म से पहले, तो वो हम फिर नेक्स्ट वीक में उसको डिसाइड कर लेंगे। ठीक है जी, सो दिस इज ऑल फॉर दिस वीक, एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर मिड टर्म।